मैं दादाजी के ट्रैक्टर को आगे से उठाने की प्रैक्टिस कर रहा था, तभी अचानक मेरे पास दादाजी का फोन आया। और जब मैंने फोन उठाकर उनसे बात करी तो वो बोल रहे हैं कि जिमी बेटा, आज जब मैं गांव से बस में आ रहा था ना, तभी मुझे बस में एक आदमी दिखा जो कि लंबी लंबी फेंक रहा था कि उसका ट्रैक्टर लिबर्टी सिटी का सबसे पावरफुल ट्रैक्टर है और उसने वहां के सारे ट्रैक्टर्स को टग ऑफ वॉर में भी हरा दिया, और अब वो लॉस सैंटोस सिटी के ट्रैक्टर्स को टग ऑफ वॉर में हराने के लिए आया है। तो मैंने बोला तो बस मेरे ट्रैक्टर को हरा दे, मैं मान जाऊंगा। तो मुझे बोलता है कि चल आजा, आज तो देख ही लेते हैं, अगर तूने मेरे ट्रैक्टर को हरा दिया तो मेरा ट्रैक्टर आज से तेरा हो जाएगा। तो जिम बेटा, मैं तो टग ऑफ वॉर वाली लोकेशन पर पहुंच चुका हूँ, तो फटाफट से अपना ट्रैक्टर लेकर यहाँ पर आ जा। तो गाइस, मैं भी दादाजी के ट्रैक्टर को लेकर उनके पास पहुंच जाता हूँ, और जैसे टग ऑफ वॉर स्टार्ट होता है, ये क्या अपना ट्रैक्टर तो पीछे की तरफ जा रहा है। तो गाइस, आप लोगों को पता है अपने ट्रैक्टर की एक्स्ट्रा पावर कब काम करेगी? तो फटाफट से सभी लाइक और सब्सक्राइब कर दो यार। और बस अपना ट्रैक्टर हारने वाला था कि